नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आपने देखा कि हमारा भी इस समय इंजन की पोजीशन क्या थी कि मतलब हमारा जो इंजन धुआं दे रहा था और हमारा इंजन लोड भी नहीं ले रहा था और आप इसको मिस फायर भी बोल सकते हैं, आप जो भी बोलिए। तो ये समस्या आती कहाँ से है, मैं आपको यही बताने वाला हूँ आज पूरा, और इसको मैं पूरी जानकारी आपको दूंगा। और क्या करते हैं लोग, जैसे अब ये समस्या आने लगी और धुआं भी दे रहा है तो सब लोग क्या करते हैं कि इसका लाइनर ही चेंज कर देते हैं। अब लाइनर चेंज करने से भाई जो समस्या, आप समस्या को पकड़िए कि क्या समस्या है। लाइनर चेंज करने से क्या होगा कि हमारा इंजन जो है लाइनर चेंज करने से थोड़ी ना आएगा। और इसके बाद क्या होता है, प्लंजर भी चेंज कर देते हैं, फ्यूल इंजेक्टर भी चेंज कर देते हैं माने, और CR भी चेंज कर देते हैं माने, लगभग सगला काम कर लेते हैं वो। और इसके बाद भी ये समस्या नहीं ठीक हो पाती। तो मैंने सोचा कि यार आप, ये बहुत बड़ी समस्या है, इसके आपको बतानी चाहिए कि क्योंकि आपके साथ भी ऐसा ना हो, इसीलिए मैंने सोचा कि आपको बताया जाए ये समस्या। और दोस्तों, मैं 1-2 दिन से वीडियो बनाने का मेरा यही कारण था कि मैं थोड़ा सा, शादियों का सीज़न चल रहा है तो मैं थोड़ा सा टाइम मुझे कम मिल रहा है और इसीलिए मैं थोड़ा सा वीडियो नहीं बना पा रहा हूँ। तो मैंने आज मुझे टाइम मिला है तो मैंने सोचा चलो ये, और मेरे दोस्तों का फ़ोन भी आते हैं कि ये समस्या आ रही है, ये समस्या आ रही है, तो मैंने सोचा चलो आपको बताते हैं। और आप इस वीडियो को दोस्तों लास्ट तक देखिए, जिससे कि आपके साथ ये समस्या आ रही हो तो आपको ये समस्या ख़त्म कर सके। और दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखा करिए, क्योंकि जो मेन बात होती है वो लगभग लास्ट में ही बताई जाती है, जो आप लोग नहीं देख पाते और फिर बाद में बोलते हैं कि सर ये मेरा समस्या ठीक हुई नहीं हुई, फलान मतलब जो समस्या अभी है ये समस्या ख़त्म नहीं हो रही, इसको कैसे ठीक किया जाता है। तो मैं दोस्तों यही आपको बताने। तो अब मेन समस्या दोस्तों ये क्या हो रहा है कि जैसे हमारा इंजन स्टार्ट हो रहा है और धुआं दे रहा है और मिस फायर हो रहा है, मतलब धीम तेज ऑफ डाउन हो रहा है, समस्या आ रही है। तो ये ऑफ डाउन दोस्तों, ये समस्या आती कहाँ से है, मैं आपको बताता हूँ इसमें समस्या। देखिए दोस्तों, ऑफ डाउन की समस्या मेन चीज़ हमारी सीआरों से भी आती है। और सीआर मेन चीज़ ये जो समस्या इस समय जो दिख रही है आपको, मैंने जो दिखाई, ये समस्या आ रही है हमारी तेल की सप्लाई की। अब तेल की सप्लाई में हम क्या चेक करेंगे, पहले हमको क्या चेक करना है, मेन चीज़ पहले आपको टंकी से फिल्टर तक जो तेल की सप्लाई जा रही है वो सही है या नहीं सही। इसके बाद हमें चेक करना है फिल्टर हमारा अच्छा होना चाहिए फिल्टर। अगर हमारा फिल्टर काफ़ी दिन पुराना हो गया हो तो उसको आप चेंज कर दीजिए, तो ये समस्या ख़त्म हो जाए। और दोस्तों मेन चीज़, अब इसके बाद यहाँ से आते हैं हम, जो हमारा या फिल्टर से जो तेल हमारा जाता है पंप में, हमें पंप तक की नली को अच्छे से चेक करना है, पंप में देखना है कि तेल की सप्लाई जा रही है कि नहीं जा रही। अब वहाँ से क्या चेक करना है, अब मेन चीज़ दोस्तों यहाँ से स्टार्ट होती है हमारी मेन समस्या। तो मेन समस्या यहाँ से अब स्टार्ट होती है। अब यहाँ से आपको अच्छे से बारीकी से समझना। अब देखिए दोस्तों, ये समस्या जो हो रही है, तेल आ रहा है, जा रहा है, माने तेल जो हमारा अगली बार जो तेल हमारा जा रहा है वो इसमें इंजन स्टार्ट हो जा रहा है और फिर हमारा तेल की सप्लाई बंद हो जा रही है। और जो तेल की सप्लाई बंद हो जा रही है, अगली बार उससे ज़्यादा तेल जा रहा है, तो क्या होता है, ऑफ डाउन समस्या होने लगती है। तो अब हमको पंप में क्या चेक करना है, मेन चीज़ आपको यहीं से ध्यान देना है, अच्छे से समझना है। पंप की जो मैंने ठोकर आपको बताई है, उस ठोकर को आपने सेट करने, पंप की ठोकर कैसे सेट करना है मैं वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। इसके बाद आपको पंप की ठोकर यहाँ से अच्छे से सेट करनी है। जो तरीका मैंने बताया है वो आपको तरीका आजमाना है। पंप की जो तरीका है उस वीडियो में मैंने बताया है, उसको देख लेना है, अच्छे से समझ लेना है। और दोस्तों, अगर हमारा प्लंजर ज़्यादा पुराना हो गया, क्या होता है कि प्लंजर हमारा ज़्यादा पुराना हो जाता है तो उसमें प्लंजर की ताकत जो है वो ज़्यादा कम होने लगती है। तो प्लंजर की ताकत जो है कम होने लगती है, तो आप हल्का सा ठोकर बहा दीजिए, हल्का सा, ज़्यादा नहीं दो, हल्का सा, केवल नाम, यानी सीमों में। आप जब भी इंजन का कोई काम करिए तो एक वाशर मतलब निकाल लीजिए। जब भी आप इंजन का कुछ भी करते हो, कुछ भी करिए XYZ, आप पंप की एक जो सिम होती है ना, उस सिम को एक सिम निकाल लीजिए। तो एक सिम निकालने के बाद क्या होगा कि हमारी तेल की सप्लाई अच्छी जाएगी। अब यहाँ से ये चेक करने के बाद आपको क्या करना है, अब यहाँ से जाना है आपको फ्यूल इंजेक्टर में। अब क्या होता है दोस्तों, कभी कभी हमारा फ्यूल इंजेक्टर होता है जो वो जाम होने लगता है, और जाम होने लगता है तो जो तेल देना चाहिए वो तेल एक बार में दे देता है और दूसरी बार का तेल रख लेता है अपने पास और फिर तेल दे देता है, माने तेल वो आगे पीछे, मतलब जो क्या होता है, ये समस्या आती कहाँ से, जो हमारी पंप की स्प्रिंग होती, वो फ्यूल इंजेक्टर की स्प्रिंग होती है,
उसे आप अगर हल्का सा ढीला कर दीजिए तो ये समस्या स्टार्ट हो जाएगी। और जैसे ही आप हल्का हल्का टाइट करेंगे पंप की स्प्रिंग को, तो वो अपने आप एडजस्ट होने लगेगी और तेल की सप्लाई माने जो हमारा फ्यूल इंजेक्टर होता है उसका तेल स्प्रेदार होना चाहिए। अब दोस्तों स्प्रेदार होगा तो क्या होगा कि हमारा तेल की सप्लाई अच्छी जाएगी। मेन चीज़ क्या होता है कि तेल जितना स्प्रेदार होगा उतनी ज़्यादा अच्छी स्टार्टिंग होगी और उतना ज़्यादा अच्छा हमारा माइलेज मिलेगा। तो इसके बाद आपको ये इतना चेक करने के बाद आपको ये समस्या ख़त्म हो जाएगी, आपका कोई घबराने वाली बात नहीं दोस्तों।